सबवे सफर गेम तो आप सभी ने खेला होगा, पर क्या आप लोगों को पता है इस गेम के पीछे की बैक स्टोरी क्या है? बट इस गेम की बैक स्टोरी जानने से पहले अगर आपको टेंपल रन पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और सबवे सफर पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना यार। देखो, गेम में जो ये लड़का होता है इसका नाम जैक होता है। जैक को बचपन से ही सर्फिंग करने का बहुत शौक था। जैक की फैमिली में बस उसके फादर थे जो कि उससे बहुत प्यार किया करते थे, और वो हमेशा ही जैक को सर्फिंग करने के लिए मना किया करते थे, क्योंकि जैक की एज ज्यादा नहीं थी, वो एक 12-13 साल का बच्चा ही था। बट जैक अपने फादर की एक नहीं सुना करता था। वो रोज ट्रेन स्टेशन पर जाके सर्फिंग किया करता था। बट एक दिन जब जैक स्टेशन पर सर्फिंग कर रहा होता है तो वहाँ खड़ा पुलिसमैन उसे देख लेता है और उसके पीछे पड़ जाता है। पर भागते हुए जैक सामने आती ट्रेन को नहीं देखता और ट्रेन उसे टक्कर मार देती है। फिर जब जैक के फादर को ये सब पता चला तो वो बहुत रोए और उन्होंने